दोस्तों ये पागल लड़का भुट्टे के ऊपर नमक को डालकर मजे से खाने वाला ही होता है। तभी लड़की उधर से आती है और भुट्टे को लेकर भाग जाती है और लड़का भी लड़की का पीछा करते हुए आ जाता है। तभी लड़की रुककर लड़के को एक वीडियो दिखाने लगती है जिसमें दिखाया जा रहा होता है टमाटर के ऊपर कोलगेट को लगाकर उसको 24 घंटे के लिए छोड़ देंगे तो टमाटर रबड़ का बन जाता है। मेरी तरह इन दोनों को भी इस वायरल वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता और ये इसी चीज का पर्दाफाश करने के लिए जल्दी से लड़का भुट्टे के ऊपर कोलगेट को लगाकर 24 घंटे के लिए छोड़ देते हैं। पर क्या सच में वीडियो में दिखाएं अनुसार होगा? उसे देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें। जैसे ही 24 घंटे के बाद देखते हैं तो सच में भुट्टा रबड़ का